भाई नमस्कार। आज मैं छोटे से वीडियो में बात करूंगी लगातार छींके आना, है ना। अचानक से आपको छींके आने लगती हैं, वो एलर्जी के कारण से हो या फिर सर्वाइकल की वीक एनर्जी के कारण से हो। कभी कभी आप सो के जब जगते हैं तो भी छींके लगातार आने लगती हैं। सो ये लगातार छींके सिंपल ट्रिक से, है ना, एक्यूप्रेशर पॉइंट से चली जाती हैं। वो हमारा एक्यूप्रेशर पॉइंट्स है ऑरिकुलर में, ईयर ट्रीटमेंट में। सो ईयर ट्रीटमेंट में कहाँ वो पॉइंट्स हैं? वो पॉइंट्स हैं आपके जस्ट ईयर के कॉर्नर में, जिसे हेलिक्स कहते हैं, है ना। इस हेलिक्स को इस तरह से, है ना, मसाज करेंगे। ओके, दोनों कानों में करेंगे और विद इन मिनट आपकी छींके आनी, कैसी भी छींक, किसी भी कारण से छींक आ रही हो, वो छींके आनी बंद हो जाएंगी। सो इसे प्रयोग कीजिए और, है ना, छींकों को से निजात पाइए। सो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, किसी छोटे से वीडियो में मिलेंगे विथ स्माइल एनर्जी, है ना। और ऑरिकुलर के पॉइंट्स, है ना, स्टडी करने के लिए, सीखने के लिए हमारा ग्रुप ज्वाइन कीजिए। सो स्माइल, थैंक यू एंड स्माइल, नमस्कार।